ये है फ्लेमिंगो। फ्लेमिंगो को हिंदी में राजहंस कहते हैं। ये गुलाबी रंग का होता है। ये अक्सर पानी में एक पैर पर खड़ा रहता है। ये है वुडपेकर। वुडपेकर को हिंदी में कठफोड़वा कहते हैं। ये अपनी मजबूत चोंच से पेड़ों के तने में छेद करता है। ये है कुकू। कुकू को हिंदी में कोयल कहते हैं। ये अपना घोंसला नहीं बनाती। वसंत में इसकी कुहू कुहू आवाज बहुत मीठी लगती है। ये है डक। डक को हिंदी में बतख कहते हैं। ये पानी में तैरती है और क्वैक क्वैक करती है। ये है पेंगुइन। पेंगुइन को हिंदी में पेंगुइन ही कहते हैं। ये उड़ नहीं सकता, लेकिन बर्फ पर चलता है और पानी में तैरता है। ये कोट पहने हुए बाबू जैसा लगता है। ये है किंगफिशर। किंगफिशर को हिंदी में रामचिरैया या नीलकंठ कहते हैं। ये नीले रंग का होता है और पानी में गोता लगाकर मछली पकड़ता है। ये है ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच को हिंदी में शुतुरमुर्ग कहते हैं। ये दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है। ये उड़ नहीं सकता, लेकिन घोड़े से भी तेज दौड़ता है। ये है क्रेन। क्रेन को हिंदी में सारस कहते हैं। इसकी गर्दन और पैर बहुत लंबे होते हैं। ये तालाब के किनारे मछलियां ढूंढता है। ये है पैरेट। पैरेट को हिंदी में तोता कहते हैं। ये हरे रंग का होता है और इसकी चोंच लाल होती है। ये हमारी बोली की नकल कर सकता है। ये है मैना। मैना को हिंदी में मैना ही कहते हैं। इसकी चोंच और पैर पीले होते हैं। ये बहुत सुरीली आवाज निकालती है। ये है पीकॉक। पीकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। ये हमारा राष्ट्रीय पक्षी है। बारिश में ये अपने सुंदर पंख फैलाकर नाचता है। ये है हेन। हेन को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। ये हमें अंडे देती है। सुबह सवेरे इसका साथी यानी मुर्गा बांग देकर सबको जगाता है। ये है क्रो। क्रो को हिंदी में कौवा कहते हैं। ये काले रंग का होता है और काऊ काऊ करता है। ये बहुत समझदार पक्षी होता है। ये है स्पैरो। स्पैरो को हिंदी में गौरैया कहते हैं। ये छोटी और प्यारी होती है। ये हमारे घर के आंगन में फुदकती है। ये है पिजन। पिजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। ये गुटर गूं करता है। पुराने जमाने में ये चिट्ठियां यानी लेटर्स ले जाता था। ये है हमिंग बर्ड। हमिंग बर्ड को हिंदी में गुंजन पक्षी कहते हैं। ये दुनिया का सबसे छोटा पक्षी है। ये हवा में एक जगह खड़ा रह सकता है और उल्टा भी उड़ सकता है। ये है ईगल। ईगल को हिंदी में चील या बाज कहते हैं। ये आसमान में बहुत ऊंचा उड़ता है और इसकी नजर बहुत तेज होती है। ये है आउल। आउल को हिंदी में उल्लू कहते हैं। ये रात में जागता है और दिन में सोता है। ये अपनी गर्दन को पीछे तक घुमा सकता है। ये है वल्चर। वल्चर को हिंदी में गिद्ध कहते हैं। ये मरे हुए जानवरों को खाता है और जंगल को साफ रखता है। तो दोस्तों, ये थे हमारे पंखों वाले साथी। आपको सबसे सुंदर पक्षी कौन सा लगा, मोर या हमिंग बर्ड? कमेंट में जरूर बताना। पक्षियों को दाना पानी जरूर देना चाहिए।